भाजपा अनुसूचित जनजाति मोर्चा पूर्व प्रदेश अध्यक्ष, पूर्व विधायक एवं जनजाति मोर्चा के प्रदेश प्रभारी रामकुमार पाहन को रेलवे मंत्रालय, भारत सरकार के रेलवे बोर्ड की जन सुविधा समिति का सदस्य बनने पर भाजपा प्रदेश कार्यालय में भाजपा अनुसूचित जनजाति मोर्चा द्वारा पारंपरिक स्वागत एवं अभिनंदन किया गया। इस मौके पर बुधवार को ही प्रदेश भाजपा की ओर से उन्हें सम्मानित किया गया। मौके पर मुख्य रूप से उपस्थित संगठन महामंत्री धर्मपाल सिंह ने कहा कि पार्टी ने एक कर्मठ कार्यकर्ता को सम्मान देने का काम किया है। भाजपा अनुसूचित जनजाति मोर्चा प्रदेश अध्यक्ष शिवशंकर उरांव ने कहा कि भाजपा संगठन के प्रति पूरी ईमानदारी, निष्ठा और लगन के साथ कार्य करने वाले कार्यकर्ताओं को ही समय समय पर उनकी योग्यता और क्षमता के अनुरूप पद दायित्व निर्वहन का अवसर प्रदान करती है। रामकुमार पाहन का यह मनोनयन उसका शाश्वत उदाहरण है। अरे आज क्लास दीपू के रूम में? हाय मैम। कल रात से इसको पेट दर्द है तो सोचो। मैम। क्या फाइन? स्टमक इन्फेक्शन निकला तो देखते हैं, नहीं तो पास वाले केमिस्ट से दवाई मंगवा लूंगी। हेलो, सवाल इसकी हेल्थ का है, जवाब एक्सपर्ट से पूछ लें। जैसे मुझसे वीडियो कॉल कर रहे हो वैसे प्रैक्टो पे डॉक्टर से कर लो। गुड बाय डाउट्स, से हेलो टू टॉप डॉक्टर्स ऑन प्रैक्टो वीडियो कंसल्टेशन 24/7। हेलो डॉक्टर। फिर प्रिस्क्रिप्शन पे लिखी दवाइयाँ ऑर्डर करें और बुक करें लैब टेस्ट या अपॉइंटमेंट। प्रैक्टो, डाउनलोड दिया। You've never known. Welcome to a journey you've never imagined. Welcome to Arabia, Saudi.